सबसे पहले चिकन को धो ले और फिर उस पे आधा चम्मच हल्दी डाले और कश्मीरी मिर्च डाले। कश्मीरी मिर्च जितना आपको खाना है उस हिसाब से आप डालें। फिर काला नमक डालें या ब्लैक सॉल्ट। मसाला पाउडर, गरम मसाला पाउडर, इससे क्या है कि ये टेस्ट आ जाता है। चिकन पाउडर, धनिया पाउडर, मिला के लास्ट में अजवाइन डालें। बाद में नींबू का थोड़ा गोल सा और जीरा पाउडर, इसे भी डालें। मैदा डालें, आप हिसाब से आप डाल सकते हैं। मैं 2 हाथ ले रहा। चलो हो चुका है और आप इसे इधर रख दें और खाने वाला सोडा आप इसको अच्छी तरीके से मिलाएं। आप देख रहे हैं मैं अच्छी तरीके से मिला चुका हूँ। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए।